आज मैं आपको एक इशू बताऊंगा इस गाड़ी का और साथ रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। जब ये कोल्ड स्टार्ट होती है गाड़ी सुबह के टाइम या काफ़ी देर खड़ी रहे तो इसमें ये साउंड सी आती है, इस तरह कर की साउंड आती है। तो कभी तो बहुत ज़्यादा होती है, तो इसके लिए वो VVTI की हम केम लेके आए हैं, तो डालेंगे, चेक करेंगे कि इसका क्या रिज़ल्ट निकलता है। उस केम को खोलने के लिए ये ऊपर से कवर वगैरह उतारेंगे, टैपेट कवर खोलेंगे, फिर साथ यहाँ पे चेन होती है केम की, ये कवर खोलना पड़ेगा, टाइमिंग कवर से कहते हैं। सारा खोल के तो फिर ये केम निकालना पड़ेगा। साथ साथ मैं गाड़ी चले जाऊँगा। ये नई केम मैं लेके आया हूँ, ये अभी रिप्लेस करेंगे हम उसमें। नया केम है, फिर खोलूँगा। साथ साथ इसके अंदर VVTI का होता है सिस्टम, ये यहाँ से एडवांस से टायर करता है टाइमिंग को। ये जब ख़राब हो जाए तो वो स्टार्टिंग पे आवाज़ करता है टिक टिक टिक। ये भी ऊपर टैपेट कवर खोल लिया हुआ, तो हमने ये केम निकालनी है। ये इसका जो है इसका वो आवाज़ करता है स्टार्टिंग में, कोल्ड स्टार्ट में। ये इधर VVTI होता है, वो यहाँ प्रेशर देता है ऑयल का, तो यहाँ से जो हो के इसमें इंगेज करता है वो टायर या एडवांस करता है उसको। ये खैर आवाज़ कर रहा है, तो इसको हम चेंज करेंगे। ये भी सारा ये इसको क्या कहते हैं, टाइमिंग कवर वगैरह खोल के चेन उतार के केम निकालना पड़ेगा। अभी हम इसकी टाइमिंग सीधी करके बराबर करके तो इसकी वो फिर ये केम कवर खोल के चेन कवर को फिर इसकी टाइमिंग सेट करके हम इसकी केम खोलेंगे, ताकि ये कि बाद में हमें आसानी हो। ये पिस्टन की पोजीशन चेक कर रहे हैं कि किस स्ट्रोक पे ऊपर है या नीचे। यहाँ नीचे से घुमाएंगे मेन पुली ताकि पिस्टन ऊपर आ जाए, टॉप पे आ जाए। हाँ, पिस्टन टॉप पे आ जाता है, तो फिर हम उसकी टाइमिंग खोलेंगे, चेक करेंगे। ये अभी घुमा रहे हैं, अभी ये नीचे जा रही है। अभी ये चेक कर रहे हैं पोजीशन पिस्टन की, पिस्टन जो है टॉप पोजीशन जाना चाहिए। आहिस्ता आहिस्ता ये पिस्टन टॉप पोजीशन पे आ गया। यहाँ से टाइमिंग चेक करेंगे इसकी केम्स की भी। ये भी एक और चक्कर देना पड़ेगा क्योंकि केम की पोजीशन सही नहीं हुई। केम के यहाँ पे कट होता है जो कि ऊपर सामने नज़र आएगा। ये अभी आएगा, ये आ गया। कितनी पोजीशन पे गया? नीचे आराम से सर, आराम से जा, बस वापस कर। ये कट आ गया ना ऊपर, बस वापस कर जा, बस ये वाला ना जी। यहाँ पे साइड पे भी निशान होंगे, दोनों बराबर आना चाहिए। दोनों केम्स के पॉइंट होते हैं, डॉट्स होते हैं। ये भी दिखाऊँ मैं, ये डॉट दो जो है ये आमने सामने आ जाते हैं। अभी टाइमिंग बराबर हो गई है। ये चेन कवर खोलेंगे, टाइमिंग कवर जिसे कहते हैं। बाकी वाटर बॉडी और सारी पुलिस वगैरह उतार ली है यहाँ से। ये पीछे अभी यहाँ पे इसके होता है, इसका चेन एडजस्टर होता है, वो खोलेंगे, उससे चेन ढीली हो जाएगा, जिससे हम ये चेन उतार सकेंगे। फिर ये केम खोल के फिर इसकी जगह नया केम डालेंगे, क्योंकि इस चीज़ ने बड़ा तंग किया हुआ है। जो ही स्टार्ट करो तो कोल्ड स्टार्ट कर इस तरह आवाज़ करती है, मेटालिक साउंड देती है। तो थोड़ी देर बाद खैर वो चल जाती है, मगर इसके अंदर इंगेजर होता है जो कि एडवांस से टायर करता है इसको टाइमिंग को। तो वो इंगेज नहीं होता, अपने उस होल के अंदर जाता नहीं, तो उसमें किट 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 से आवाज़ आती है।
तो खैर ये मैं अभी केम खोलूँगा तो फिर ये खोल के बताऊँगा कि क्या होता है इसमें। ये इसका निकाला है टाइमिंग एडजस्टर, इसका होता है चेन एडजस्टर होता है। चेन की साइड पे हाँ क्या कहते हैं लगा होता है, ये चेन को एडजस्ट करता है ताकि जो है वो ढीली आवाज़ ना करे। ये दोस्त का डिब्बी किधर लगा हुआ है दूसरा? दूसरा जवाद का साथ ही इधर ही साथ है। घर पे होता है इसको। इस हालत में डालते हैं इसको, ये यहाँ से लॉक लग जाता है इसको, ये इसका लॉक्स है। उसके बाद जब ये वापस डालना हो तो इसको इस तरह दबा के वापस ये लॉक लगाते हैं, वो खुद ही खोल के फिर एडजस्ट करता है, उसे ऑटो एडजस्ट होता रहता है। खैर सिंपल सा एक फार्मूला है इसका कि बस स्प्रिंग से उसको एडजस्ट करता है ताकि चेंज जो है वो आ सके। ये अभी इसकी यहाँ पे इसको एडजस्टर होता है, ये खोलेंगे तो ये चेन सारी जो है इसकी बाहर आ जाएगी और एडजस्टर इसके पीछे लगा होता है जिसको प्रेस करते हैं। ये भी इसको खोल के भी दिखाएंगे इसके अंदर VVTi कैसे काम करता है। ये इसका हमने केम खोली, ये इसका इंटरनल पीस है। इसको ये थोड़ा सा कवर था, कवर उतारा तो इसके अंदर ये अभी ये टाइमिंग कोड वहाँ से टायर करता है। हाँ ये निकालो, ये जो पीस है ना ये असल होता है, ये यहाँ पे एंगेज होता है तो ये निशान पड़े हुए होंगे यहाँ पे, ये बीच में पिस नहीं होता, टिक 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 ऐसा करता रहता है ये वाला। ये जब कमज़ोर भी हो जाए ना, ये असल ऑयल प्रेशर से ये आगे आता है तो ये आवाज़ करता है आगे। कपड़ा मार के साफ ये देखो, एक छोड़ दो इसे, हटाओ जरा। ये भी देखें, ये जो चीज़ है ना, ये देखें यहाँ से खाई गई है, यहाँ से ये कपड़ा ले, ये नज़र आ रहा है कि नहीं, ये यहाँ से निकल आता है बाहर, एंगेज होने में फिर वो आवाज़ करती है। इस वजह से ये पीस भी चेंज हो जाता है साथ, अगर पूरी केम चेंज करवा रहे हैं तो ज़्यादा बेहतर है। अभी ये केम लगा दी है, अभी सिर्फ हम उसकी टैपर चेक कर रहे हैं कि लूज हैं या टाइट हैं। ठीक है तो और घुमाना, इसको देखो क्या कम सब, उसको देख लो जरा। बस सब इधर ठीक है। अगर ये जो इनकी गेज है बहुत लूज़ फिरे तो इसका मतलब ये है कि टैपर लूज़ हुए हैं, तो वो थोड़ी सी टका टका आवाज़ आती है। अगर हार्ड हो जा ना सके, यानी कि बिल्कुल टाइट जाए, तो वो इसका मतलब टैपर जाम हुए हैं, थोड़ी सी ओपन रहते हैं आगे नीचे वाल्स, इसकी वजह से हल्की फुल्की सी मिसिंग आ जाती है, पावर ऑफ लॉस ऑफ पावर। अभी सारी जोड़ दी हैं हमने वापस केम लगा के, मोबाइल वगैरह पूरा कर रहे हैं इसमें, तो अभी सलफ मार के देखेंगे इसका क्या, इंशाल्लाह उम्मीद तो है अच्छा रिज़ल्ट होगा। अभी हम फर्स्ट स्टार्ट करने लगे हैं। एक अभी ये लगा दी, अभी पहला सलफ मारेंगे केम के बाद, क्यों देखते हैं वो आवाज़ आती है कि नहीं आती। मारना ज़रा बादर। अब वो जो मेटालिक साउंड थी वो किट की वो ख़त्म हो गई है, तो उम्मीद है कि आगे भी चलता रहेगा। तो इस तरह के छोटे छोटे जुगाड़ देखने के लिए मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया।